आज मैं बनाऊँगी सबसे क्रीमी सैंडविच, सबसे ज़्यादा ईज़ी। ये सच में 2 मिनट में बनने वाली रेसिपी है जो झटपट सी बन जाती है और हल्की-फुल्की भूख को तो ये टाटा बाय-बाय कर देती है। यहाँ पे मैंने लिए हैं कुछ वेजिज़ जो मेरे पास अवेलेबल थी, मैंने वो ले लिया। आप चाहो तो बहुत सारी वेजिज़ ऐड कर सकते हो जो आपकी फ़ेवरेट है। यहाँ पे मैंने लिया है मेयोनीज़, यहाँ पे मैंने डाला है इसमें ब्लैक पेपर, सॉल्ट और वेजिज़। इसको अच्छी तरह मिक्स करना है। सच मानिए ये खाने में काफ़ी टेस्टी और काफ़ी झटपट से बनने वाली है रेसिपी है ये। यहाँ पे मैंने ब्रेड के साइड-साइड जो स्लाइसेस है उसको कट कर दिया है। अब यहाँ पे मैंने लगा दिया है क्रीम, जो हमने बैटर तैयार करा था। अब इसको अच्छी तरह स्प्रेड करके इसमें हम सेक लेंगे क्रंची होने तक। जैसा कि आप देख रही हो थोड़ा क्रिस्पी-क्रिस्पी सा लगने लग गया है। इसको बस सेकने में टाइम लगता है, बाकी तो ये झटपट सी बन जाती है। बाकी आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब करना मत